डेट चल रहे अपनी योगा क्लासेस के लिए। सी यू। वाओ, ब्यूटीफुल डे अगेन। लेट्स गो। चाहिए क्या? ओके, चलते हैं क्लासेस के लिए। आज दिल्ली से कुछ दोस्त भी आए जो कि घूमने जाएंगे आज। दोनों अभी सो रहे हैं, आने का जब तक मैं तुम लोग सो मैं क्लास करके आऊँगा। 1 से 1.5 घंटे में वापस आएगा। कल की अगर मैं बात करूँ तो कल तो इतना नहीं पता चला। आज समझ में आ रहा है कि भाई कमाल कितना टूट गई है। बैक पैकिंग किया है आज का खराब है और सीरियसली हाँ ठीक है, अंग्रेजी करते हैं पहुँच जाएंगे। पांडे जी, अब ये बताओ कि पर्स क्यों रखा है तुमने तकिया के नीचे? ये तुमको लग रहा था कि राज बाहर जाएगा तो लेके चला जाएगा? हैं? अरे बोलो ना। अरे तो योगा क्लासेस हो गई हमारी फिनिश। पांडे जी और प्रेम बाबू आए। पांडे जी का स्पेशल बना गया। चलो जी, चाय की बात करते हैं। नहीं पांडे जी, फिर क्या कह रहे थे आप? पैसे गिन के जा रहे हो? कभी दोनों में से कोई चीज उठा ले। है प्रिंस, देखिए कितने हैं। प्रिंस भाई क्या कह रहे हो फिर तुम? केले मतलब कैसे देते हैं उनको केले? घर पे देखा आता। हाँ पांडे जी, तुम लोगे?
प्रिंस बाबू वैरायटी तो पता होंगी कितने प्रकार की वो होती है। पूरे तो न्यूट जा रहे वाटरफॉल सीक्रेट वाटरफॉल which is no longer a secret but it's still called a secret ऊपर जाके है पहाड़ी में जैसे प्रिंस और पांडे जी आते होंगे स्कूटी लेकर वाटरफॉल अपना कैफे सिनेमा चाबी कहाँ रखी हुई है तुमने? मैं पीछे तसले में बैठ जाऊंगा बैठ चल तो आगे पैर रख लियो देख ले हो गए खुश चलो आगे खुश आगे पैर रख कैसे लाके देखा ये सब नए बन रहे हैं जब पहले आया था मैंने यहाँ पर कुछ नहीं था हाँ तो पांडे जी भौचक्के रह गए तुम क्या बोलते पांडे जी भौचक्के रह गए तुम देख के भाई प्रिंस तू चला ले पांडे जी पहली बार पहाड़ों पे चला रहे हैं पांडे जी के धागे खुल जा रहे हैं अरे थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाए भाई हमारा ना करा देना हाँ भाई ओ भाई देखिए कितने सारे रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं सो आज काफ़ी टाइम बाद लोग बकलोली कर पा रहे हैं अपने दो मित्रों के साथ देखो यहाँ से ना कैंपिंग शुरू होती है सॉरी ट्रैकिंग जो है ना यहाँ से शुरू होती है ट्रैक जो है ना ऊपर यहाँ से जाता है भाई जानवरों को तुमसे ज़्यादा डर लगता है वो सारे होते हैं आराम से चलाओ ना चला बाबा क्यों हाँ पांडे जी 3 मस्केटियर्स ओके जी लगभग पास में पहुंच गए हम लोग एंड वी कैन फील दिस ओके अरे ये रहा भाई पुल वुल सब बना हुआ है अच्छा वैसे सीरियसली ना स्कूटर लाने का कुछ तो फायदा हो चलो फिर चलो नहीं ताने कौन सहेगा बाद में कह रहे ताने कौन सहेगा बाद में कुछ हो गया तो ध्यान से अकेले पता क्यों लेके जा रहे हैं अच्छा ओ समझ रहे हो भाभी को भेज दो हाँ दिस इज सीक्रेट वाटरफॉल वैसे मैं फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ फाइनली हम लोग लगभग पहुँच गए सीक्रेट वाटरफॉल आगे नो पार्किंग 2000 रुपये फाइन ऊपर चढ़ा दो अच्छा यही है क्या हाँ चलो जी सीक्रेट वाटरफॉल जी मीर सॉरी सीक्रेट वाटरफॉल फाइनली कर लिया एंजॉय अब निकलने वाले यहाँ से सी लुक एट दिस व्यू दिस इज परफेक्ट दिस इज ऑसम ओके जी बाद में नहाने की कंडीशन बस निकल जाती है आगे की हालत है खराब बाद में पड़ेंगे चलते हैं
हाँ जी, तुम्हारे कैसे धागे खुले पड़े हैं? थक गए? आया नहीं हो रात से? चलो ओके लेट्स गो जी ऑल ready to roll. Let's go out once again. It feels good. This is how I'm looking today. Yeah, dressing sense is must, my friend. Keep it on those. Let's go. Wow, this is gonna be crazy, man. Video. पांडे जी हमारा बीच में वाह अब तुम इधर रखोगे फिर ऐसे सिग्नल जगह पे फिर दबाओगे तो टाइम लगेगा। अच्छा मेरी तो आदत यही है, पता नहीं वो गलत है अच्छी है मुझे तो। अच्छा एक मिनट पांडे जी एक बात तो बताओ अगर स्कूटी चालू है और बंद है अगर स्कूटी बंद है और चल रही है जैसे ढलान पे तो क्या उसके ब्रेक लगेंगे नहीं लगेंगे? नहीं अगर स्कूटी बंद है और ढलान से उतर रही है तो उसके ब्रेक लगेंगे नहीं लगेंगे? बैंगन कैसे रहा भाई आज का दिन तुम्हारा? सही रहा? हाँ भाई परमार्थ निकेतन कैसा लगा हमको? बहुत अच्छा लगा और बहुत सुकून मिला वहाँ पे हमें। ये तुम्हारे हेयर स्टाइल वो कहाँ हो गया? पांडे जी शुरू हो गया वो तो छज्जा चल रहा है आगे। पांडे जी वो जो तुम्हारी टेंशन थी उसको वहीं छोड़ो। अभी तो है अभी आप लोग आए चाय सुट्टा बार बोलो